वाओ, कितनी सुंदर गाड़ियां, कितने सारे टोल। वाओ, एक ट्रैक्टर और एक जीप टॉप वाली। देखो, टॉप वाली हमारी जीप है और लेके ट्रैक्टर खींच के चल रहा है क्योंकि खराब हो चुकी है हमारी जीप। देखो, ट्रैक्टर को खींच नहीं पा रहा, काफी ज्यादा लोड पड़ रहा है उस पे। ओहो, और ये सब के सब ट्रैफिक में खड़े हुए हैं और हम साइड से निकल के जा रहे हैं। देखो कितना अच्छा हमारा ट्रैक्टर खींच रहा है जीप को। पहुंच गया लेके बहुत तेजी में ट्रैक्टर हमारा। देखो, हमारा लाल कलर का ट्रैक्टर है, कितना खूबसूरत है और कितनी आसानी से खींच रहा है। देखो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। और देखो ये क्या, एक ट्रैक्टर और एक डंपर खड़ा है यहाँ पे रास्ते के अंदर हमारे। पर हमारे को कोई नहीं, हम अपना लेके जाएंगे खींच के। ये हमने पहुंचा दिया, बस कुछ टाइम लगेगा। ये खराब हो गई थी गाड़ी तो हम इसको ठीक कराने के लिए लेके आए हैं। ये पहुंच गए, चलो इसको ठीक करो।